छोटे टोटके, छोटे छोटे उपाय। इसके अंतर्गत आज हम बात करेंगे साइनसिस के, ब्रोंकाइटिस की। साइनसिस में भी होता है कि यहाँ पे हमारी बलगम जम जाती है, चेस्ट में बलगम जम जाती है और इस तरीके की बलगम की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होती है। और जब ब्रोंकाइटिस होता है, हमारी चेस्ट के अंदर जो जमाव हो जाता है बलगम का, हमें खांसी भी आ सकती है, उससे हमें वीजिंग होने लग जाती है, कई प्रॉब्लम्स होती हैं। घरेलू उपचार कुछ स्पेसिफिक इस तरीके के होते हैं कि उसको अगर हम फॉलो करते हैं तो एक साथ कई बीमारियों का अंत हो जाता है। तो मैं आपको कुछ ऐसे उपाय बता रही हूँ जिससे साइनसिस है, कोल्ड है, ब्रोंकाइटिस है, इस तरीके की कोई भी प्रॉब्लम है, कॉफिंग है, वो सबको आपको इससे आराम मिल जाएगा। तो आप ये जो छोटे छोटे से पॉइंट हैं इनको नोट करके रखिए। सबसे पहली चीज तो ये है कि आपको गुड़ और अदरक का काढ़ा पीना चाहिए। आप बेशक अदरक को कद्दूकस करें या बिल्कुल बारीक बारीक काट लें, उसको पानी में उबाल लें और फिर उस गरम गरम, जो थोड़ा सा रह जाए पानी, बिल्कुल थोड़ा सा रह जाए, तो उस गरम गरम पानी में आप उसको घोल सकते हैं। थोड़ा सा गुड़ लेकर गुड़ को घोल लीजिए, तो वो काढ़ा बन जाएगा गुड़ का और अदरक का। फिर आप जब इस काढ़े को गरम गरम रोज पियेंगे तो आपके अंदर जितनी भी बलगम जमी हुई है चेस्ट के अंदर, और आप थ्रोट में कह सकते हैं रेशा है, आइस के नीचे यहाँ पर रेशा है, वो सारा रेशा आपका मेल्ट होके पिघल के निकल जाएगा। एक तो हो गया गुड़ और अदरक का काढ़ा। दूसरा आपने क्या करना है कि थोड़ा सा सरसों का तेल लेकर गरम करना है। गैस पे गरम नहीं करना है, गरम पानी का पतीला लो, उसके अंदर आप कटोरी में तेल डाल के रख लो ताकि उसकी भाप से वो तेल जो है वो गर्म हो जाए। जब वो गर्म हो जाए तो उसके अंदर आप सेंधा नमक या सी सॉल्ट या हिमालयन सॉल्ट, इस तरीके का कोई भी अच्छा नमक लेकर वो आप उसको घोलें और रात को सोते समय पूरी चेस्ट पे, यहाँ नेक से लेकर चेस्ट तक पूरी मसाज करें अच्छी तरह, हल्के हल्के हाथों से सर्कुलेशन में गोल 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 करके मसाज करें। तो डेली जब आप सरसों के तेल और नमक का, इस दोनों का कॉम्बिनेशन लेकर उसकी जब आप मसाज करेंगे तो आपके अंदर जमी हुई पुरानी से पुरानी बलगम जो है वो भी निकल जाएगी। ठीक है। इसके साथ हाथों पैरों की मसाज तो मैं हर एक चीज के लिए बोलती हूँ। आप ऐसा भी कर सकते हैं, ऐसे ये ले लीजिए, हाथों पे तेल लगाया, हाथों के ऊपर इसको चला लिया, दोनों हाथों के ऊपर, ठीक है, पूरी उंगलियों पे, उंगलियों के टिप्स पे, हथेली के बीच में। इसी स्टिक को आप पैरों के ऊपर तेल लगा लीजिए या पैरों के ऊपर आप देसी घी लगाइए और पैरों के ऊपर, पूरे पैरों के तलवों के ऊपर इसको ऐसे ऐसे आप चलाइए। रोज कम से कम 10 मिनट तक पैरों पे चलाना है और हाथों पर भी कोशिश कीजिए कि चलाना है। उससे तो हाथों और पैरों पे चलाने से तो काउंटलेस बीमारियां ठीक हो जाती हैं, चाहे वो हड्डियों से रिलेटेड हो, मांसपेशियों से रिलेटेड हो, अस्थमा, ब्रोंकाइटिस, ये सब चीजें तो हैं ही हैं, वो सारी पॉइंट्स आपके खुलने शुरू हो जाएंगे। इसके अलावा साइनसिस और ब्रोंकाइटिस के लिए आप वरुण मुद्रा भी लगाएंगे। एक तो वरुण मुद्रा ये वाली होती है ना, ये नहीं लगानी है आपने, ये छोटी उंगली को टिप के साथ मिलाना, ये नहीं लगानी आपने, छोटी उंगली को अंगूठे की जड़ में लगा के, इसको ऑपोजिट वरुण मुद्रा बोलते हैं। ये देखिए, ठीक है, ये छोटी उंगली को मैंने अंगूठे की जड़ में लगाया है, ऊपर ऐसे अंगूठा रख लिया है, तो ये ऑपोजिट वरुण मुद्रा है। बाकी ये 3-3 उंगलियां सीधी रहेंगी। ये आपने कम से कम 10-10 मिनट करके 3 बार तो आप लगा लीजिए। मसाज मैंने आपको बता दी। और अगर आपको ब्रोंकाइटिस की प्रॉब्लम ज़्यादा है तो आप ऐसा कर सकते हैं कि पानी लें, पानी के अंदर अजवाइन डालें, उसको बॉईल कर लें। जब पानी बॉईल हो जाएगा अजवाइन वाला, तो फिर अपने सर पे टॉवल रखकर आप उसकी भाप ले सकते हैं। जैसे जैसे अजवाइन की भाप अंदर जाएगी, आपकी ब्रोंकाइटिस की और साइनसिस की प्रॉब्लम जो है ठीक हो जाएगी। आप लौंग उबाल के, लौंग के पानी में शहद डालकर खाएंगे, उससे भी आपका साइनसिस और ब्रोंकाइटिस ठीक होता है। और अगर आपको कहीं से सुहागा मिल जाता है तो आप सुहागा प्योर लेके उसको भून लीजिए। और वैसे तो मार्केट में आजकल भुना हुआ भी मिल जाता है, भुना हुआ सुहागा भी आप ले सकते हैं। भुना हुआ सुहागा जैसे आपने 75 ग्राम ले लिया, 75 ग्राम्स ले लिया, उसको 100 ग्राम्स शहद में मिक्स करके रख लीजिए। 100 ग्राम शहद, 75 ग्राम सुहागा, इन दो चीज़ों को मिक्स करके रख लीजिए। रात को सोते समय 1 चम्मच आप ये खाकर सोइए। ये बहुत इजी मैंने उपाय बताए हैं। सिर्फ इतने से उपाय फॉलो करने से आपकी साइनसिस की,
प्रॉब्लम, ब्रोंकाइटिस की प्रॉब्लम, कोल्ड एंड कॉफ की प्रॉब्लम, ये सारी प्रॉब्लम से आपको निजात मिल जाएगी। और इसमें से एक दो उपाय तो आप ऐसे ले लीजिए जो आपने रोज करने हैं। इसके साथ साथ अगर आप शाम को काली मिर्च और काली मिर्च के साथ हल्दी अगर आप पानी में घोल के ले लेते हैं ना शाम के टाइम पे, तो वही बात होगी ना, सोने पे सुहागा, वो और ज्यादा इफेक्टिव हो जाएगी। और फिर तो आपको इन चीजों की कभी जिंदगी में मतलब बाकी उपाय करने ही नहीं पड़ेंगे। एक बार आपकी जब प्रॉब्लम कंट्रोल में आ जाए तो आप डेली बेसिस में काली मिर्च और हल्दी का पानी रोज पीना शुरू कर दें, तो फिर दोबारा ये प्रॉब्लम्स होंगी ही नहीं। तो मुझे नहीं लगता कि इससे आसान उपाय भी कुछ हो सकते हैं। आप ये उपाय अपनाइए, इसका बेनिफिट उठाइए और उसके बाद आप मुझे बताइए कि आपको कितना फर्क पड़ा है। बाकी मेरा व्हाट्सएप नंबर मैं हमेशा डिस्क्रिप्शन में देती हूँ, आप जब भी चाहें मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। आपका कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मुझे व्हाट्सएप कीजिए, डेफिनेटली आई विल रिप्लाई यू। तो आज मैंने सिर्फ ब्रोंकाइटिस और साइनसिस की बात करी है। अगली बार हम इसी प्रकार की किसी और समस्या की एक छोटे से उपाय, छोटे से टोटके के रूप में चर्चा करेंगे। आज के लिए हरे कृष्णा।